हे गाइस, वेलकम बैक टू डायनामिक कोडिंग। मेरा नाम है योगेश सिंह और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि मैं अपने लिस्ट बॉक्स को माउस के इवेंट के साथ कैसे बाइंड कर सकता हूं। तो पिछली वीडियो में मैंने यहाँ कुछ लैंग्वेजेस के नाम लिखे थे, जैसे पाइथन, सी++। इस वीडियो में मैंने क्या किया है, लैंग्वेजेस के नाम को चेंज करके यहाँ पर कलर्स के नाम लिख दिया। और जैसे मैं कलर को सेलेक्ट करूँ, बटन में क्लिक करूँ, तो वो कलर का नाम तो एक मेरे लेबल पे भी आ जाए, साथ साथ मेरा जो रूट का बैकग्राउंड है वो भी चेंज हो जाए। ठीक, तो अब यही चीज़ मैं अपने बटन क्लिक के साथ करूँगा कि जैसे ही मैं उस कलर पे बस अपना माउस को ले जाके क्लिक करूँ, मेरा बैकग्राउंड चेंज हो जाए। ठीक, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, नॉर्मल सी बात है, मुझे बाइंड करना पड़ेगा अपना लिस्ट बॉक्स को। यहाँ मैं लिख देता हूँ बाइंड लिस्ट बॉक्स। ठीक है, तो बाइंड कैसे करेंगे, लिस्ट बॉक्स डॉट बाइंड। अब यहाँ पे क्या होता है कि नॉर्मली मैं क्या करता था, B1 या फिर बटन_1 करके मैं बाइंड करता था, लेकिन लिस्ट बॉक्स के साथ प्रॉब्लम क्या हो जाती है, वैसे भी मैं कर सकता हूँ लेकिन लिस्ट बॉक्स के साथ पहले से ही एक मेरा एट्रीब्यूट है जिससे मैं लिस्ट बॉक्स को बाइंड कर सकता हूँ। उसको मुझे 2 एंगल ब्रैकेट्स के अंदर लिखना पड़ेगा, जो होता है मेरा लिस्ट बॉक्स सेलेक्ट। कि जब कोई वैल्यू सेलेक्ट हो लिस्ट बॉक्स की, तो क्या करें, एक फंक्शन कॉल हो जाए। ठीक, अब फंक्शन मैंने कॉल किया तो यहाँ मुझे इवेंट पास करना पड़ेगा कि ये फंक्शन कॉल हुआ है, इवेंट। ठीक, अब मैं इसे रन कराऊंगा तो आ गया। जैसे मैं रेड पे क्लिक किया तो लेकिन ये ग्रीन सेलेक्ट किया, ये क्यों हुआ, तो इसके साथ प्रॉब्लम ये हो जाती है कि सिलेक्ट वाला जो इस वक्त जो एक्टिव होगा वो नंबर 1 वाला होगा। ठीक है, ग्रीन नंबर 1 था, जब ग्रीन पे सेलेक्ट किया तो रेड वाला हो गया। तो एक इंडेक्स से पीछे चलता है, इनिशियल इसने ग्रीन को चला, अभी मैंने ग्रीन को सेलेक्ट कर रखा है, जैसे ब्लू पे जाऊंगा तो ये मेरा जीओ का कलर ग्रीन कर देगा। तो देख सकते हो एक इंडेक्स पीछे चल रहा है। तो उसको सही करने के लिए यहाँ मैं एक्टिव की जगह लिखूँगा एंकर। एंकर मैंने जानबूझ के ये कलर वाला लिया, वरना एक्टिव से कुछ पता नहीं चलता। तो एंकर सही वर्क करता है इस चीज़ में। ग्रीन पे क्लिक किया तो ग्रीन रहा, ब्लू पे क्लिक किया तो ब्लू रहा, ऑरेंज पे गया तो ऑरेंज हो गया। अब बात है कि ये इसको चेंज नहीं कर रहा, इसको इस वजह से चेंज नहीं कर रहा क्योंकि मुझे यहाँ पे भी एंकर ही लिखना पड़ेगा कि अभी कौन सी सेलेक्टेड वैल्यू है। ठीक है, CHOR एंकर, और रन करता हूँ। अब ग्रीन पे किया, कलर लेबल का टेक्स्ट भी चेंज हुआ और बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो रहा है और साथ साथ वो भी चेंज हो रहा है। तो अगर मैं कभी भी इवेंट यूज़ कर रहा हूँ अपने इसमें, मतलब बाइंड कर रहा हूँ लिस्ट बॉक्स को, तो मुझे यहाँ एक्टिव की जगह एंकर लिखना पड़ेगा। और मैं नॉर्मली चला रहा हूँ, मतलब बटन का यूज़ कर रहा हूँ, तो मुझे एंकर की जगह यहाँ पे एक्टिव लिखना पड़ेगा, और कोई डिफरेंस नहीं है। सो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, बाय।